फिर लेबर कितनी हो गए? लेबर कितने तो भाई तो मोटा मोटा करके 1,000 का सामान समझो कितना तो गया? 1,000 का तो सामान हो रहा है ना। आपने इसका कितना लिया? है? इसका तो 3,500। हाँ 3,500। 3,500 हाँ। एक 555 आईसी कितने की दोगे? हाँ 8,00,000 रुपए की आलू तो आप दे दोगे? हाँ और चप्पल? हाँ चप्पल भी मेल टू फीमेल चप्पल। ये कितने का है? ये वाला जो आपने बता रखा है सोलर वाला। सोलर हाँ, सब महंगे मॉडल हैं ये। ये कितने का है? 3,500 का बेच रहा हूँ। इधर है घरा में दिख रहा है। मोबाइल इतने नहीं मिलते हैं, तुम देखना सस्ते में देखना मत। कोई सस्ते में बेच रहे हो, सस्ते में मेरे को देना। फ्लैट सेंसर कितने का आता है? क्या पता कितने का? चलता नहीं है, चलते ही नहीं है। हर बार दूध पड़ेगा भाई। आप दे सकते हो। कितने का बाजार में कितने का? बाजार में है 40 रुपए का एक। फ्लेक्स